જો રફી સાહેબના ફેન તો ઘણા છે હું રફી સાહેબનો પૂજારી છું અને આ બધું જે થાય છે ને ત્યારે ખબર પડતી નથી થયા પછી ખબર પડે અને મારા જીવનમાં રફી સાહેબ આવ્યા હું પોતાને બહુ ભાગ્યશાળી માનું છું હું પહેલી પહેલીવાર જ્યારે રફીસાહનું મેં ગીત સાંભળ્યું હતું ને ઓગણીસો ને ચોર્યાસીમાં સાંભળ્યું હતું મધુબન મેં રાધિકાના આચાર્ય મારા બધા બિગ બ્રધર્સ રફીસાહના અને જૂના ગીતો ચલાવતા હતા અને ચોર્યાસીમાં રફીદાબનું પહેલીવાર ગીત સાંભળ્યું પછી મેં સિત્યાસી અઠ્યાસીમાં રફીદાબનું કલેક્શન ચાલુ કર્યું અને આ જે મંદિર તમે જુઓ છો એમ જોવા જઈએ તો મંદિર બે હજારમાં બનાવ્યું હતું પણ એકદમ જે પ્રોપર જેને કહેવાય બે હજાર બેમાં બનાવ્યું હતું કલેક્શન તો ઘણું છે અને જે છે એ સારું જ છે કારણ કે રફી સાહેબ એક એવા વાહે સિંગર છે કે જેનો અંક હજી સુધી બહાર આવ્યો નથી કે રફી આખર ગાને કેતને ગાય લેકન મેરે ઘર કે અંદર જે જો આપ કમળા દેખરે રફી સાહેબનો જો તમે રૂમ જુઓ છો એમાં ચદ્દર જે ચદ્દર ઉપર રફી સાહેબ અને મારી પસંદના ગીતોના મુખરા લખેલા છે બે પિલ્લો છે પિલ્લો ઉપર એક પિલ્લો ઉપર રફી સાહેબનું જીવનનું પહેલું ગીત અને બીજા પિલ્લો ઉપર જીવનનું આખરી ગીત અને પહેલાં પિલ્લો ઉપર જન્મ તારીખ અને બીજા પિલ્લો ઉપર એમની જે નિવારણ તારીખ છે એ લખેલી છે હું તો પહેલાં શરૂઆતમાં જ્યારે મંદિર બન્યો ત્યારે હું મનાવતો હતો હવે તો લોકો આવીને મનાવે છે आ, लोग जुड़ते गए कारवा बनता गया जैसे दो टाई है मेरे पास जो रफी साहब खुद वेयर करते थे रफी साहब का कम्बल है रफी साहब का मफलर है रफी साहब का एक मेंबरशिप कार्ड है सिने म्यूजिशियन मेंबर वो बहुत दुर्लभ है रफ़ी साहब का विजिटिंग कार्ड है रफी साहब का सबसे बड़ी अगर जो धरोहर जो मैं समझता हूँ इस कमरे के अंदर है तो वो रफी साहब की एनक है क्योंकि कितने लोगों को पता ही नहीं है रफीत साहब चश्मा पहना करते थे फिर रफी साहब का एक बिग पॉकेट है जिसमें रफी साहब अपनी पेमेंट डालते थे उस जमाने में क्या है जो सौ का नोट नोट सब बड़ी बड़ी आती थी तो पॉकेट भी रफी साहब का बड़ा था रफी साहब के जबे का जेब भी बड़ा था क्योंकि रफी साहब के दिल ही बड़ा था तो वो सब चीज़ें मेरे घर पे है मफलर है कम्बल है टाई है विजिटिंग कार्ड है और रफी साहब डेली शेव करते थे जिससे शेव करते थे वो ब्लेट्स भी मेरे पास है और रफी साहब रफी साहब ऐसे जी के गए हैं कि आज रफी साहब को पैंतालीस बरस हो गए उसके बाद भी हम सब रफी साहब को ढूंढते हैं याद करते हैं और फील तो ऐसा होता है कि रफी साहब यहाँ है मुझसे बातें करते हैं अभी मैंने एक गाना सुना तो मेरे दिल में चले आओ कि ये घर भी तुम्हारा है तुम्हारा प्यार ये भी मेरे जीने का आसार है तो हम वो फील था कि यार ये गाना लगता है रफी साहब ने अभी अभी रिकॉर्ड किया इतना तरोताजा इतना अंतर हो था कि रफी साहब ने अभी रिकॉर्ड किया हम अभी सुन रहे हैं हम बहुत नसीबदार हैं जो भी हम 60 की जो पैदाश है रफी साहब को सुन सके रफी साहब को हम आज तक सुनते आ रहे हैं और मैं जब कीधु कि भाई कैसेट्स तो जमा रहे पहला कैसेट हो तो, तो पहला हमें सिक्सटीज नाइंटीजनी कैसेट रेडीमेड मिलती थी ए हूँ भेगी करते तो પછી રેકોર્ડિંગ કરવા માંડવા અમારા ચાફરમેન સુર્ધી મે રેકોર્ડિંગ બહુ કરાયું પછી જેમ જેમ અપગ્રેડ થતા ગયા તો MP3 બધા ફોર્મેટમાં મારી પાસે બધા રફીદાબના ગીતો છે કે કઈ કઈસે વાઇબ સિંગર تھے કે જિનકા જો એક એક અંક એક અભી તક બહાર નહી આ હે લેકિન જીતના હે અન સફિશિયન્ટ ઓર મે ખુશ હું જો નહી હે મે ક્યા રફીદાબ સે રોજ પૂજા કરતો હું ઓર રફીદાબ સે બાતચીત કરતો હું હમ રફ્યુ આર ગો રફ્યુ આર ગો દે તો રોક हर अब रिक्वेस्ट करता हूँ रफ़ी साहब जितना गाया सुना दीजिए और अगर आपके इस भक्त पे तरस आता है तो दिलवा दीजिए तो अभी जैसे रफी साहब के दामाद है जो अभी पूरा उनका जो धरोहर है रफी साहब की वो संभाल के बैठे हैं बिल्कुल हमारे परवेज जीजा जी तो कभी कभी ऐसा दुर्लभ रिकॉर्ड उनके हाथ में लग जाता है तो वो भी गाना भेजते हैं सुनाते हैं और कलेक्शन तो मैंने काफ़ी की अहमदाबाद के जाफर मंसूरी इकबाल मंसूरी और मेरा खास यारों का यार संजू राजपूत बहुत कलेक्शन किया हमने लेकिन है हमको मालूम है कि गाने खूट रहे हैं लेकिन उनकी फॉर्मेट अलग अलग है कुछ गाने ऐसे हैं जो वीडियो में है तो ऑडियो में नहीं है जो ऑडियो में है तो फिर वीडियो में नहीं है लेकिन है जो भी कुछ है और रफी साहब की काफ़ी कलेक्शन है मेरे पास कुछ रेयर फोटोग्राफ भी है मेरे पास रफ़ी साहब के लाइव शोज की कुछ बहुत बीटा कैम भी मेरे पास है आज मैं पहली बार कैमरा के सामने बोल रहा हूँ कि कुछ बीटा कैम भी मेरे पास है जो कुछ है रफ़ी साहब की समझो आशीर्वाद से माँ बाप के आशीर्वाद से कहा और देखो मैं बिजनेस तो करता था तो गांव-गांव घूमता था अंडर गारमेंट का मैन्युफैक्चरिंग है और मेरा जो प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट की जो पैकिंग्स है वो एक भी चीज़ आपको रफ़ी साहब के गाने के बिगैड़ नहीं मिलेगी अगर कोई मेरे से माल लेके जाता है तो उसकी जो कैरी बैग देती है उस पर भी गाना लिखा हुआ है बिल बुक पे गाना लिखा हुआ है बॉक्स में गाना लिखा हुआ है थैली पे गाना लिखा हुआ है और अगर आप मेरी शॉप पे आते हैं और ऐसे ही खरीदी करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं और कुछ ऐसा आपका बिल का अमाउंट बना जो रफी से वाबस्ता है रफीज़ से वो वास्ता रखता है जैसे इकतीस अस्सी चौबीस सौ इकतीस सौ जो भी रफी साहब के आज गिर्द वाले जो है, अगर आपका वो बिल बन जाता है तो हम उसको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी देंगे। मेरी लाइफ पूरी रफी साहब ने चेंज कर दी बहुत कुछ मैं सच्ची बात बताऊं कि रफी साहब को सुनने के लिए एक बाकीदी भी होनी चाहिए तो एक और रफी साहब ने बंगला थी बाहर निकल तो गाड़ी फियाड़ पड़ी थी वन जीरो सिक्स सेवन एम एम यू तो मिला अभी मैं गाड़ियाँ जितनी भी लूँगा ना जब भी जीवन में तो मैं नंबर वो लूँगा तो आज बीस वर्षों से मेरे पास जितनी भी गाड़ियाँ हैं अगर मैं बेचता हूँ तो वन जीरो सिक्स वन होती है अगर खरीदता हूँ तो उसका नंबर मैं वन जीरो सिक्स वन लेता हूँ अभी भी मेरे पास जो चार टोटल व्हीकल्स है टू व्हीलर और फोर व्हीलर मिला के तो सबका नंबर एक ही है परसों से ही हमारा जेठा भी रफीन थे बतानी इच्छा थे कि रफ़ी साहब को छः फिल्म फेयर अवार्ड मिले दो राष्ट्रीय पुरस्कार मिले ठीक है लेकिन रफी साहब को अभी तक भारत रत्न से नवाजा नहीं गया सर्वोच्च जो इंडिया किताब है एवॉर्ड है ये भारत रत्न है तो अमरा जितना भी रफिया है बदा एक एकज इच्छा है तमन्ना है कि रफी साहब को भारत रत्न से नवाजा जाए क्योंकि अगर आप क्वालिटी जो देख के भारत रत्न आप देते हो किसी को भी तो रफी साहब एम कोई भी जगह पर ओछा उतरता है नहीं